गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज सकाळू कंटिन्यू वर्षा होची एबे जाए छाड़ीनी वर्षा तो से घर कुआड़े बाहरी होनी समस्ते घरे बसीचु के शोचती बसिकी वर्षा देखुचु। वर्षा पाग कहले समस्त को इच्छा हुए टे गरमा गरम खाइबा को तो मते भी इच्छा है आज टे गरमा गरम खाइबा को जेहेतु मोर टे आलुचप फेवरेट मते इच्छा है आलुचप खाइबा को तो मु घरे कहली आलुचप बनैबा पई तापर घरे ठीक कहले ठीक अच्छी बनैबा तापर आम मिसिकी आम आलुचप बनैलु। मो पर आउ क्या आलुचप भल लगे कमेंट निश्चय जनइबे। एबे देखंतु आलुचप बना चली एबे ताकू तेल रे पकेकी ताकू छाणीकी ताकू खियाजिबो। आम समस्ते मिसी आलुचप खाइलु। मो भिडियोटी केमती लगिला आपण निश्चय जनइबे। जदि भल लगिला लाइक करे को जमा भी भूलिबानी। आज आज एतिकी पुणी देखा नेक्स्ट वीडियो रे। बाय बाय।